दोस्तों आज रिकमेंडेशन की बात करते हैं जिसका नाम है बेनाड्रिल सिरप। ये एक कफ सिरप है जो खांसी के लिए बहुत अच्छे से काम करता है और ये बहुत फेमस भी है। इसका ऐड टीवी वगैरह पे भी आता है और ये खांसी सर्दी वाली खांसी हो या गले में खरांश वाली खांसी हो उसमें बहुत अच्छे से काम करता है, या फिर गले में बलगम वाली खांसी हो उसमें भी बेनाड्रिल सिरप बहुत अच्छे से काम करता है। जिसकी 50 ml की सिरप का 72 रुपये MRP और आसानी से किसी मेडिकल से खरीदा जा सकता है।